अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आप और आपके बर्ड्स बिल्कुल फिट होंगे। आज हम मौजूद है क्वेटा संडे बर्ड्स मार्केट में और इस संडे जो अपडेट है उससे आपको जो है ना आगाह करते हैं क्या क्या वैरायटी मौजूद हैं, क्या रेट्स हैं और कौन से बर्ड्स आज लाए हुए हैं। माशाल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं अली भाई, ये कुछ बर्ड्स लेकर आए हुए हैं, इनसे पूछते हैं क्या रेट है और कौन कौन से बर्ड है। अस्सलाम वालेकुम अली भाई, कैसे हैं, खैरियत? अस्सलाम वालेकुम कासिम भाई, खैर से ठीक ठाक मज़े में खैर से। सबसे पहले कासिम भाई आपको और तमाम एहलियान कोयटा को ईद मिलाद नबी मुबारक हो। बहुत मुबारक, आपको भी मुबारक हो माशाल्लाह। सलामत रहो कासिम भाई, खुश रहो। कासिम भाई ये कुछ फिंचेला है म्यूटेशन में, किंग साइज़ में 1500 रुपये का जोड़ा है और इसके साथ ही नॉर्मल साइज़ में म्यूटेशन में वो 1000 रुपये का जोड़ा है। और यहाँ पे एक वाइट डफ का जोड़ा है, ब्लू पॉइंट में मेल है, रेड पॉइंट में फीमेल है, ये 4000 रुपये का जोड़ा। और इसके साथ जावा है, सिल्वर जावा 4500 रुपये का जोड़ा और ग्रे वाला 2500 रुपये का जोड़ा। ये जो पाइड है ये पट्टे बड़े तैयार है कासिम भाई, बस वाश माश हुआ है, रेडी टू ब्रीड है। और वाइट जावा सिल्वर जावा है, वो एक दाना सिल्वर का पट्टा है। और कासिम भाई ये लवबर्ड में मुख्तलिफ म्यूटेशन है, अल्बाइनो, लोटिनो, पर्सनाटा, पारब्लू वगैरह वगैरह। एक ग्रीन वाला 3000 रुपये का जोड़ा, लोटिनो स्प्लिट इनो है 4000 रुपये का, अल्बाइनो ब्लैक आइज स्प्लिट रेड आइज है वो भी 4000 का। उससे नीचे सिंपल लोटिनो है 3500 रुपये का जोड़ा। एक रेड हुड में जोड़ा है वो 4000 रुपये का जोड़ा। एक ग्रीन ऑफलाइन है 3500 रुपये का जोड़ा है। कासिम भाई इस पे ऑस्ट्रेलियन के म्यूटेशन में रेड आइज किंग क्रास में 1500 और सिंपल में रेड आइज 1000 रुपये का जोड़ा है। और गोरोमो 1000 रुपया 1500 रुपये का दाना है। उससे नीचे सिंपल ऑस्ट्रेलियन बड़े जोड़े 800 रुपये का जोड़ा है। उससे नीचे पट्टे 700 रुपये का जोड़ा है। और यहाँ पे एक दो जोड़ा गोरोमो का है, कन्फर्म लगे हुए जोड़े, बड़ा जोड़ा है 2500 का। एक येलो में जवाना है वो 2200 रुपये का जोड़ा। इतना ही था आज कासिम भाई। अपना नंबर और मेरा कांटेक्ट नंबर है 0301 3704 663। नाम अली रज़ा, लोकेशन अंदार रोड का। ये भाई कुछ बर्ड्स लेके आए हैं, बजीज़ हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम। जी बताएं क्या है, पट्टे हैं, बड़े हैं, पेयर है? ऑस्ट्रेलियन है, कितने के? ये एक जोड़ी 800 रुपये। ये दो जोड़े दोनों मेल फीमेल है। दोनों जोड़े जो है पंजरे के साथ 2200 रुपये का। ये 2200 रुपये के पिंजरे के साथ दोनों जोड़ी। ये भाई एक एग्जीबिशन लेके आए किंग, तो ये 10 पीस बता रहे हैं। और इनसे पूछते हैं कौन कौन से बर्ड है, कब सारे बर्ड लेके हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम कासिम भाई, क्या हाल है? कैसे हैं कानूनी खैरियत? बताएं क्या कौन से बर्ड्स हैं, क्या रेट है? ग्रे जावा लेकर आया हूँ, 2500 रुपये का पेयर मिलेगा। सिल्वर के हैं 3500 रुपये पेयर मिलेगा। बड़े हैं पट्टे हैं? बड़े ब्रीडर पेयर सारे, सिल्वर भी और ग्रे भी, वाइट भी? जी सारे ब्रीडर पेयर हैं। वाइट भी आपको 3500 रुपये का मिलेगा। और ये लव बर्ड्स? लेटिनो रेड आइज स्प्लिट ब्लू की फ़ीमेल है, मेल जो है वो स्प्लिट का है, पेयर आपको 6000 रुपये का मिलेगा। लेटिनो और फिशरी की जो है ये ब्लू फिशरी की फ़ीमेल है, DNA के साथ पेयर है, ये 5000 रुपये का आपको मिलेगा। नीचे किंग साइज़ का जोड़ा है, ये आपको 4000 रुपये में मिलेगा। और ये जावा एक अलग से जोड़ा पड़ा है, ये जावेद साहब के लिए लेकर आए हुए हैं, बस उन्हीं का इंतज़ार है। सेल हुआ हुआ है? जी सेल हुआ है। और गोल्डियन है, ये 9-9000 रुपये का आपको पेयर मिलेगा। 2 पेयर है, 3 पेयर सॉरी। ये मेल फीमेल कंफर्म है? बड़े पेयर हैं? जी बड़े पेयर हैं, मेल और फीमेल कंफर्म। और ये जावा? ये जावा भी 2500 रुपये के ग्रे का बड़ी रेयर पेयर मिलेंगे। और इसमें 3 पीस जो है वो सिल्वर पट्टे हैं, तकरीबन 7 माह के हैं। एक मेल है, 2 फीमेल्स हैं, वो आपको 4500 रुपये में तीनों पीस मिलेंगे। ग्रे के मेल फीमेल तो उसका कंफर्म नहीं होगा? नहीं कंफर्म है, तकरीबन एज काफ़ी होगी, 7 माह एज है। उसमें 2 फीमेल्स है, 1 मेल है, वो कंफर्म है। और 2 पट्टे जो हैं ग्रे के हैं, तकरीबन 3.5-4 महीने के हैं, वो भी 1 मेल और फीमेल है, वो आपको 2000 रुपये का मिल जाएगा। और क्या इसका? किंग का मेल है और सादी बिजली की फ़ीमेल है, पिंजरे के साथ जो है आपको 1800 रुपये में मिल जाएगा। पिंजरा और बॉक्स उसके साथ, मटकी के साथ 1800 रुपये का मिलेगा। कॉन्टैक्ट नंबर है मेरा 0301 511 3556। नाम कामरान, लोकेशन पश्चिम स्टाफ।
और इसका भी बताएं, ये क्या है, इसका रेट क्या रखा है? मेल है ना ये? जी ये मेल है और कंफर्म जो है इसका मैंने रेट जो है डिमांड वो 4000 रुपये, 3000 रुपये फाइनल दे दूँगा। फुल टाइम है, फ्रेंडली है? जी जी फ्रेंड बिल्कुल बच्चों के साथ खेल सकता है, मेरे अपने बच्चे इसके साथ खेलते हैं। तो ये डिस्टेंबर पिंजरा जो है ना एक भाई लेकर आए और ये कुछ वजीज़ हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम जी कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। जी बताएं कौन से बर्ड्स हैं, क्या है? फ़ोन के साथ लगा हुआ है, ये जावा लेकर आए हैं। फ़ोन के साथ एक ब्लैक का लगा है, वो 10,000 रुपये का जोड़ा है, बाकी सिल्वर 4,000 रुपये का जोड़ा है। इसमें फ़ोन का पीस भी है? एक पीस फ़ोन फ़ोन का का एक पीस है। वो मेल है फीमेल है? तो मेल है, मेल है। और ये वाइट के साथ लगा हुआ है या ब्लैक के साथ लगा हुआ है। ब्लैक भी स्प्लिट में है। ठीक है, ये क्या रेट है? मतलब फ़ोन का मेल और इसके साथ जो है ना जो ग्रे स्प्लिट की फ़ीमेल है? नहीं, ब्लैक की स्प्लिट फीमेल है। जी, क्या रेट है? 10,000 रुपये का जोड़ा है। जोड़ा 10। और इसके अलावा वाइट और सिल्वर ग्रे उनका क्या रेट है? जो है वो क्या 4,000 रुपये का जोड़ा है। वाइट भी सिल्वर भी जी और ग्रे का भी अलग से जोड़ा है? जी, वो कितने का है? वो भी क्या 4,000 रुपये का जोड़ा। अच्छा ये जो है ना, और इसके साथ ये ऑस्ट्रेलियन तोते लेकर आए हैं। ये कितने का जोड़ा? ये 1,000 रुपये का जोड़ा है, बाकी 800 रुपये की फ़ाइनल दे दूँगा। पिंजरे के साथ? नहीं, पिंजरे के बगैर 800 रुपये का ये येलो वाले जोड़ा है, बाकी वो 2 ब्लू वाले अलग जोड़े हैं। ठीक है, नंबर बताएं। 0333603828 ये एक छोटा बच्चा कुछ फिशर और जावा लेके आया हुआ है। जी बेट बताओ, ये फिशर लवर्स के बारे में बताओ और जावा के बारे में बताओ। सिल्वर जावा जो है 4,500 का पेयर है और ग्रे जावा जो है 3,500 का पेयर है। और इसके साथ लवर्स? लवबर्ड ग्रीन फिशर जो है 1500 का पेयर है और जो रोजकूली है वो 1000 रुपये। बड़े हैं बटे ये? बड़े नंबर है? जी 0300 388 0652। ये हमारे साथ भाई मौजूद हैं, लेके आए हुए हैं किंग साइज़ और अंडर साइज़ में है और बजीज़ हैं, कुछ अगरोमों के पीस हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसे हैं, खैरियत? अल्लाह के एहसान, फर्स्ट क्लास। जी बताएं, ये क्या रेट क्या है अंडर साइज़ और बजीज़ अगरोमो? ये अंडर साइज 3,000 का पेयर है और ये ग्रोमो सारे ब्लैक विंग और रोगो की स्प्लिट है। ये 25 ब्लैक विंग के स्प्लिट है सर? ब्लैक विंग की सारा स्प्लिट। इनके क्या रेट है? ये 2500 जोड़ा। पेयर 2500 का। नंबर बताएं। 0347 812 1050। ये माशाल्लाह कैनरीज़ के पीस हैं, बड़े हैं, मेल फीमेल, फ्रिल में भी हैं, सिंपल में भी है। तो पूछते हैं भाई से क्या रेट है। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है, खैरियत? सलाम हाफिज़, क्या खैरियत से हो? जी बताएं, कैनरी इसमें मेल है फीमेल है, क्या रेट है? इसमें एक फ़ीमेल है, बाकी सब मेल है। फीमेल कौन सा? फीमेल है येलो कलर में, फुल डार्क कलर में। ये लेमन? जी लेमन। ये फीमेल है और इसके अलावा बाकी सारे मेल है। सिंगिंग में स्टार्ट है नहीं है? जी बिल्कुल है, सिंगिंग में स्टार्ट भी है। तो अभी आप इसकी सिंगिंग की गारंटी पे दोगे या बस ऐसे ही नर उठा कर देना है? नर उठा कर देना है अभी साथ। मतलब कोई गारंटी नहीं है। तो क्या रेट हो जाएगा मेल का और फीमेल का? इसमें मुख्तलिफ रेट है। इसमें ये वाइट जो है, वाइट फ्रिल में वो मेल है ना, वो कितने का? ये वाइट फ्रिल में 8,500 रुपये का। और इसके साथ ये कैमल का मेल है, कैमल 5,000 रुपये। और अबलक का? अबलक 4,000। चलो सही, अपना नंबर बताओ किसी ने रब्ता करना हुआ। ये माशाल्लाह कुछ लवर्स के पीस हैं, भाई लेके आए, पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम, खैरियत है, तबीयत अच्छी है? जी बताएं क्या रेट है, कौन सी बर्ड है? ये 4,000 रुपये का पेयर है। इसमें ये सारे स्प्लिट हैं रेड आइज के, और इसमें एक रेड है लोटिनो रेड आइज का एक है, अभी बीच में रेड आइज है, और बकाया सारे अभी ब्रीड के लिए बिल्कुल तैयार हैं। क्या रेट क्या रखा है? ये मतलब फाइनल इसकी बात है कि 3,500 रुपये। नंबर बताएं। 034581665552। इसके अलावा मेरे पास जो है कनेरियाँ और फिंचेस, इसके अलावा वाइट सिल्की और जो है ना क्या कहते हैं मतलब गोल्डियन फिंच, सारी तकरीबन क्वालिटी पड़ी हुई हैं। जो भी चाहिए जिस भाई को भी, तो इंशाल्लाह ब्रीडर पेयर उसको दे दूँगा। अस्सलाम वालेकुम। ये भाई फिंचों की कुछ पेयर हैं, लगे हुए पेयर हैं, ब्रीडर हैं बिल्कुल। और इसमें एक जाना जो है ना सिल्वर जावा भी है। इसके अलावा भी मेरे पास फिंचेस पड़े हुए हैं 2B 3B NG, और जो है ना इंग्लिश म्यूटेशन में ब्लैक हैं, और जो है ना हाफ़ ऑरेंज के स्प्लिट हैं, हाफ़ ऑरेंज हैं। तो जिस भाई को चाहिए बेशक मेरे नंबर पर रब्ता कर लें। इनका रेट जो है ना 1,000 रुपये पेयर है। ये सारे किंग साइज़ हैं। और ये माशाल्लाह कोई वाइट जावा है, फ्रेश पीस एक भाई लेके आए हुए, तो बड़े जोड़े हैं, मेल फीमेल कंफर्म है।
अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। जी बताएं, ये रेट कितने का है, क्या ये ब्रीडर है, एज कितनी है इसकी, मेल फीमेल? ये ब्रीडर पेयर है, सारे ब्रीडर है, क्या रेट है? 3500 रुपये जोड़ा है, सब ब्रीडर पेयर है। नंबर बताएं अपना। नंबर 0306 380 9881। ये कुछ लव बर्ड्स हैं, एक बच्चा लेके आया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम बच्चा। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत ठीक ठाक, क्या लाया है बताओ, क्या रेट है? चूली 3000 रुपये का है, तो अल्पाइनो ले 400, एक दाना 3000 का है। प्लूप्स लिए पाल ब्लू है, अल्पाइनो प्ले का है, अल्पाइनो ले 400। ये कितने का है फिशरी? इसकी तो दाने 3000 का है। जोड़ा 3000 का। सही है, नंबर है नहीं है? नंबर बताओ। 331 80 55 131। तो ये थी व्यूअर्स इस संडे जो है ना बर्ड्स मार्केट की अपडेट। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट संडे नेक्स्ट अपडेट के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।